चंद्र प्रकाश जी, आपको किसी ने बहुत जरूरी काम से याद किया है, कृपया अपना फोन रिसीव कीजिए। मिस्टर चंद्र प्रकाश जी, आपको किसी ने बहुत जरूरी काम से याद किया है, कृपया अपना फोन रिसीव कीजिए। हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने नाम की ऐसी ही मज़ेदार रिंगटोन बनवानी है तो अपना नाम कमेंट करें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हम जब भी आपके नाम की रिंगटोन बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें।